सोचिए एक ऐसी जगह जहां बर्फ से ढके पहाड़, शांत झील और रंग-बिरंगे बगीचे एक ही नज़र में दिल जीत ले। ये है श्रीनगर, कश्मीर की खूबसूरत राजधानी जिसे धरती का जन्नत भी कहा जाता है। सर्दियों में जब बर्फ की सफ़ेद चादर पूरी शहर को ढक लेती है, तब श्रीनगर किसी जादुई दुनिया जैसी दिखाई देती है। वहीं बसंत और गर्मियों में खिलती फूल, हरियाली और सुहावना मौसम इसकी सुंदरता को और बढ़ा देती है। श्रीनगर जम्मू और कश्मीर की समर कैपिटल है। ये शहर हिमालय की वादियों के बीच बसा हुआ है और अपनी प्राकृतिक सुंदरता, शांत माहौल और मेहमान नवाज के लिए दुनिया भर में मशहूर है।